Hello students, in this question you are asked among the following compounds how many are amphoteric in nature. So amphoteric compounds क्या होते हैं? Amphoteric मतलब उनके पास दोनों properties हों, they have acidic character as well as basic character. So you are asked कि इनमें से कौन से आपके दोनों character show करेंगे. So beryllium, as we know, it has diagonal relationship with aluminium and aluminium एक amphoteric एलिमेंट है जिसका ऑक्साइड आपका एम्फोटेरिक होता है. सो इट हैज प्रॉपर्टीज सिमिलर टू एल्यूमिनियम. बेरियम एंड स्ट्रोंशियम ऑन द अदर हैंड विल शो प्योरली बेसिक प्रॉपर्टीज. सो इसमें से कौन कौन से आपके कंपाउंड्स है जो कि एम्फोटेरिक है? दैट इज बेरिलियम हाइड्रोक्साइड एंड बेरिलियम ऑक्साइड. तो हाउ मेनी, क्योंकि ये इंटीजर का क्वेश्चन है, तो हाउ मेनी यानी कि आंसर है इसका 2. थैंक यू.